मैं संदीप आप सभी का स्टडी विथ स्मार्ट अप्रोच चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम प्रसिद्ध महापुरुषों के नारे देखेंगे दोस्तों, वो भी ज़बरदस्त ट्रिक के माध्यम से। दोस्तों यदि आप सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए। दोस्तों ये जो आपको नारे बताए जाएंगे ये आरआरबी ग्रुप डी, एनटीपीसी, जेई, एसएससी, यूपीएससी सभी के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द पहले इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें तथा नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज का पहला नारा है दोस्तों, एकला चलो रे। एकला चलो रे का नारा किसने दिया था? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, रविन्द्रनाथ टैगोर ने। एकला चलो रे का नारा किसने दिया था दोस्तों? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। दोस्तों रविन्द्रनाथ टैगोर में आपको रवि से याद रखना है सूर्य। रवि किसका पर्यायवाची है दोस्तों? सूर्य का। जो सूर्य होता है वो अकेला पूरब से पश्चिम की तरफ चलता है। आपको दोस्तों पता ही है जो सूर्य होता है वो अकेला पूरब से लेके पश्चिम तक चलता है। तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा एकला चलो रे का नारा किसने दिया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों, कर मत दो का नारा किसने दिया था? दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। कर मत दो का नारा किसने दिया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। दोस्तों कर मत दो सरदार लोग ही हैं जो बोल सकते हैं कि कर मत दो, और अंग्रेज़ों को बल्ले ही बल्ले मारो। जो अंग्रेज़ लोग होते थे दोस्तों वो किसानों से कर वसूलते थे। तो जो किसानों का सरदार था, जो मुखिया था, पंच था, उसने क्या बोला? अंग्रेज़ों को कर मत दो, अंग्रेज़ों को बल्ले ही बल्ले मारो। तो दोस्तों आपको बेहद ही आसानी से याद हो जाएगा कर मत दो का नारा किसने दिया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों, पूर्ण स्वराज्य का नारा किसने दिया था? दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जवाहरलाल नेहरू ने। पूर्ण स्वराज्य का नारा जवाहरलाल नेहरू ने दिया था। दोस्तों इसको याद रखने की ट्रिक है जवाहरलाल में आपको जवाहरलाल को दोस्तों कन्वर्ट करके आपको याद रखना है जवान लाल। जो जवान लाल हैं उन्हें क्या करना चाहिए दोस्तों? पूर्ण स्वराज्य के लिए हमेशा संघर्ष करते रहना चाहिए। जब तक पूर्ण स्वराज्य ना मिल जाए तब तक उन्हें संघर्ष करते रहना चाहिए। दोस्तों आपको दोस्तों याद हो जाएगा। आप शुरू से अंत तक इस वीडियो में बने रहें। दोस्तों ये जो नारे बताए जा रहे हैं सभी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण हैं। दोस्तों इसमें सभी नारों को इंक्लूड किया गया है दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट नारा देखते हैं, जय जगत का नारा किसने दिया था? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, विनोबा भावे ने। जय जगत का नारा विनोबा भावे ने दिया था। दोस्तों आपको याद रखना है, इसको याद रखने की ट्रिक है दोस्तों, बिना किसी भाव के हमें जगत की क्या करनी चाहिए दोस्तों? जय जयकार करनी चाहिए। बिना किसी भाव के हमें जगत की जय जयकार करनी चाहिए, क्योंकि जगत ने हमें पेड़ पौधे, अच्छी वायु, चिड़िया सब दिया है दोस्तों। इसलिए हमें बिना किसी भाव के जगत की जय जयकार करनी चाहिए। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लाल बहादुर शास्त्री ने। जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था। दोस्तों आपको इसे याद रखने की ट्रिक है दोस्तों, बहादुर जो जवान होते हैं दोस्तों वो बहादुर होते हैं और किसान भी बहादुर होता है। जवान दोस्तों कैसे बहादुर होते हैं? वो दोस्तों बॉर्डर पे हमारी सुरक्षा के लिए हमेशा तैनात रहते हैं। और किसान दोस्तों जो किसान होता है वो धूप बारिश को झेलते हुए हमारे लिए फसल उगाता है ताकि हमारा पालन पोषण हो सके। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट नारा है वंदे मातरम। वंदे मातरम का नारा किसने दिया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बंकिम चंद्र चटर्जी ने। दोस्तों वंदे मातरम बंकिम चंद्र, वंदे मातरम बंकिम चंद्र, आपको 2 से 3 बार ये वर्ड बोलना है, आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। वंदे मातरम का नारा बंकिम चंद्र चटर्जी ने दिया था। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, दयानंद सरस्वती ने। दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का
नारा दिया था। दोस्तों आप ज़रा सोच सकते हैं दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का नारा क्या सोच कर दिया होगा। दोस्तों दयानंद सरस्वती ने सोचा होगा वेदों की ओर लौटने से क्या होगा, लोगों में आनंद का भाव जागृत होगा तथा दया का भाव भी जागृत होगा, वो सभी की सेवा करेंगे। इसलिए दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा का नारा किसने दिया था। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, श्यामलाल दुबे ने। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा का नारा किसने दिया था दोस्तों, श्यामलाल दुबे ने। दोस्तों आपको इसे याद रखने के लिए श्याम दोस्तों किस भगवान को श्याम के नाम से जाना जाता है, आप सभी को पता है भगवान कृष्ण को श्याम के नाम से जाना जाता है। दोस्तों जो भगवान कृष्ण थे हर युद्ध में विजयी होते थे और अपना तिरंगा लहराते थे और अपना प्यारा सा तिरंगा लहराते थे। दोस्तों आपको याद हो जाएगा विजयी विश्व तिरंगा प्यारा का नारा किसने दिया था, श्यामलाल दुबे ने दिया था। जो श्याम अर्थात कृष्ण भगवान होते हैं वो हर युद्ध में विजय प्राप्त करते हैं तथा अपना तिरंगा लहराते हैं। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों, हे राम का नारा किसने दिया था। दोस्तों आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, महात्मा गांधी ने। हे राम का नारा महात्मा गांधी ने दिया था। दोस्तों जो याद रखने के लिए आपको याद रखना है महात्मा जो महात्मा होते हैं, साधु संत होते हैं, वो दोस्तों क्या करते हैं, हे राम हे राम हे राम का नारा लगाते रहते हैं तथा अपने जीवन यापन के लिए भिक्षा राम भगवान के नाम पर मांगते हैं। तो आपको याद हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों, साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा किसने दिया था। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, लाला लाजपत राय ने। दोस्तों याद रखने के लिए आपको साइमन कमीशन वापस जाओ, देखिए साइमन कमीशन वापस क्यों गया था दोस्तों, क्योंकि उन्हें भारत में लाज आ गई थी। साइमन कमीशन वापस क्यों चला गया था दोस्तों, क्योंकि उन्हें लाज आ गई थी, इसलिए साइमन कमीशन वापस चला जाएगा। दोस्तों आपको याद हो जाएगा। दोस्तों आप सिर्फ इस वीडियो को देखते जाइए, आपको पूरा याद हो जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट नारे की तरफ बढ़ते हैं, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था। दोस्तों इसका आंसर आप सभी को पता होगा, इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सुभाष चंद्र बोस ने। दोस्तों तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया था, सुभाष चंद्र बोस ने। दोस्तों याद रखने के लिए आज़ादी वर्ड सुबह सुबह सुनने में दोस्तों कानों को बहुत ही प्यारा लगता है, हम आज़ाद हैं ये हमें बहुत ही प्यारा लगता है सुबह सुबह जब ये वर्ड सुनते हैं कानों में। चलिए दोस्तों याद हो जाएगा, ये 1 से 2 बार आप ये आज़ादी को सुबह सुबह से याद कर लीजिएगा, याद हो जाएगा। नेक्स्ट नारा देखते हैं, जय हिंद का नारा किसने दिया था। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सुभाष चंद्र बोस ने। दोस्तों इसमें भी आपको सुभाष में सुबह सुबह याद रखना है, सुभाष से सुबह सुबह डिनोट करना है। दोस्तों सुबह सुबह हमें क्या करनी चाहिए, जय हिंद, हिंद से आपको हिंदुस्तान याद रखना है। दोस्तों सुबह सुबह हमें हिंदुस्तान की जय जयकार करनी चाहिए, दोस्तों आपको याद आ जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट नारा देखते हैं, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था। दोस्तों आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है, इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इनकलाब जिंदाबाद का नारा भगत सिंह ने दिया था। दोस्तों आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, साम्राज्यवाद का नाश हो का नारा किसने दिया था। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, भगत सिंह ने। साम्राज्यवाद का नारा नाश हो का नारा किसने दिया था, भगत सिंह ने दिया था। दोस्तों पहले जो राजा महाराजा होते थे वो साम्राज्य का नाश होने पे क्या होता था दोस्तों, भाग जाते थे, साम्राज्य अपना छोड़कर भाग जाते थे। जब उनके साम्राज्य का नाश हो जाता था क्या होता था दोस्तों, जो राजा महाराजा होते थे वो भाग जाते थे। क्यों भाग जाते थे, ताकि उनकी हत्या न कर दी जाए, इसलिए वो भाग जाते थे। तो आपको याद हो जाएगा साम्राज्य का नाश होने पे पहले जो राजा महाराजा होते थे वो क्या होते थे, भाग जाते थे। आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा दोस्तों, बस वीडियो को आप देखते जाइए दोस्तों, साथ तक बने रहिए। नेक्स्ट नारा है दोस्तों, मारो फिरंगी को का नारा किसने दिया था। आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों, इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, मंगल पांडे।
मारो फिरंगी को का नारा किसने दिया था? मंगल पांडे ने दिया था। दोस्तों इसको याद करने के लिए आप दोस्तों मंगल पांडे मूवी देखे ही होंगे, जिसमें आमिर खान होता है। वो क्या करता है दोस्तों? फिरंगियों अंग्रेज़ों को क्या है दोस्तों, खूब मारता है। आपको पता ही है मंगल पांडे जो मूवी में आमिर खान होता है वो अंग्रेज़ों को खूब मारता है। दोस्तों दूसरा ट्रिक है इसको याद करने के लिए, मारो फिरंगी। जब पूरे फिरंगी क्या होगा दोस्तों, फिरंगियों को मारने पे ही क्या होगा, भारत का मंगल कार्य होगा, यानी भारत का मंगल काल शुरू होगा। दोस्तों फिरंगियों को मारने पर ही मंगल काल भारत का शुरू होगा, याद हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट जीके देखते हैं दोस्तों, भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, महात्मा गांधी। भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। दोस्तों आपको बेहद ही आसानी से ये पता ही होगा दोस्तों, भारत छोड़ो का नारा महात्मा गांधी ने दिया था। आपको पिछली महात्मा गांधी से 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की एक श्रृंखला दी हुई है, उससे आप पढ़कर जान सकते हैं कि भारत छोड़ो आंदोलन का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। भारत छोड़ो आंदोलन दोस्तों कब हुआ था? दोस्तों ये हुआ था 8 अगस्त 1942 को। इसमें महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन का नारा दिया था तथा करो या मरो का भी नारा दिया था। दोस्तों आपने महात्मा गांधी से संबंधित प्रश्नों को नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, आप जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट नारे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है का नारा किसने दिया था? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, बाल गंगाधर तिलक ने। स्वराज्य मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है का नारा किसने दिया था? बाल गंगाधर तिलक ने। दोस्तों इसको याद रखने के लिए, जन्मसिद्ध, जन्म किसका होता है दोस्तों? बाल लोग का ही तो जन्म होता है। देखो जन्मसिद्ध से अधिकार किनका होना चाहिए? बालक लोगों का ही। माता पिता के परिवार पर क्या होता है, माता पिता के जो प्रॉपर्टी होती है उस पर क्या होता है, जन्मसिद्ध अधिकार होता है। जो बालक लोग होते हैं उनका ही क्या होता है, उनके माता पिता के प्रॉपर्टी पर जन्मसिद्ध अधिकार होता है। दोस्तों आप बेहद ही आसानी से याद हो जाएगा दोस्तों। आराम हराम है का नारा किसने दिया था दोस्तों? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, महात्मा गांधी ने। दोस्तों आपको इसमें भी दिख रहा है, आराम में राम दिख रहा है और हराम में भी आपको राम दिख रहा है दोस्तों। जो महात्मा साधु संत होते हैं दोस्तों वो राम राम का नारा लगाते रखते हैं ताकि उन्हें उनके जीवन यापन के लिए भिक्षा मिल सके। नेक्स्ट जी के देखते दोस्तों, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है का नारा किसने दिया था? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों राम प्रसाद बिस्मिल ने। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है का नारा किसने दिया था? राम प्रसाद बिस्मिल ने। दोस्तों आप सभी को पता है आज हमारे दिल में कौन है? राम भगवान। राम भगवान ही हमारे दिल में वास करते हैं। आपने दोस्तों गीत भी सुना होगा, हे प्रीत जहाँ की रीत सदा, उसमें दोस्तों बताया गया है कि भारत के नर में राम भगवान और नारी में सीता जी विराजमान हैं। आपको याद हो जाएगा दोस्तों। अब हमारे दिल में कौन है दोस्तों? राम भगवान है। नेक्स्ट जीके की तरफ देखते हैं दोस्तों, हु लिव्स इफ इंडिया डाइज का नारा किसने दिया था? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों जवाहरलाल नेहरू ने। हु लिव्स इफ इंडिया डाइज का नारा किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू ने। दोस्तों याद रखने के लिए आप याद रख सकते हैं जवाहरलाल में आपको फिर से याद रखना है जवाहरलाल। जो जवाहरलाल है दोस्तों वो कहाँ पे लीव करना चाहते हैं, कहाँ पे रहना चाहते हैं दोस्तों? भारत में ही, इंडिया में ही रहना चाहते हैं और इंडिया में ही अपने जीवन की अंतिम सांस लेना चाहते हैं। डाइस से आपको याद हो जाएगा, अंतिम सांस लेना चाहते हैं दोस्तों। जवाहरलाल नेहरू में आपको जवाहरलाल याद रखना है। और जवाहरलाल क्या होते हैं? इंडिया में ही लिव्स रहना चाहते हैं। लिव्स का मतलब होता है रहना। जवाहरलाल इंडिया में ही रहना चाहते हैं और यहीं पे अपनी अंतिम सांस लेना चाहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, जनगण मन अधिनायक जय है का नारा किसने दिया था? दोस्तों ये सभी को आपको याद ही होगा, ये तो नारा आपको याद ही होगा, डेफिनेटली याद होगा दोस्तों। ये हमारा राष्ट्रगान भी है दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, रविन्द्रनाथ टैगोर ने। जनगण मन अधिनायक जय है का नारा किसने दिया था दोस्तों?
रविन्द्रनाथ टैगोर ने। दोस्तों आप याद रखने के लिए याद रख सकते हैं, जो रवि का मतलब क्या होता है दोस्तों? सूर्य होता है। सूर्य के साथ हमें क्या करना चाहिए? अपने देश का राष्ट्रगान गाना चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट जीके देखते हैं दोस्तों। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का नारा किसने दिया था दोस्तों? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इकबाल ने। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का नारा किसने दिया था? इकबाल ने दिया था। दोस्तों जो बालक लोग ही है, आपने गणतंत्र दिवस पे देखा होगा, जो बालक लोग होते हैं क्या बोलते हैं? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का नारा लगाते हैं दोस्तों। कौन लगाते हैं दोस्तों? बालक लोग। एक बालक लोग क्या होते हैं दोस्तों? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा का नारा लगाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया था? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जयप्रकाश नारायण ने। संपूर्ण क्रांति का नारा जयप्रकाश नारायण ने दिया था दोस्तों। आप याद रखने के लिए दोस्तों, प्रकाश से आप याद रखेंगे दोस्तों। जो प्रकाश है, संपूर्ण क्रांति, अगर प्रकाश के फैलने से क्या होगा? एक विश्व में, एक देश में संपूर्ण क्रांति उत्पन्न होगी दोस्तों। सब जगह रोशनी ही रोशनी होगी और सब जगह हरियाली ही हरियाली होगी दोस्तों। आप याद रख सकते हैं, प्रकाश के फैलने से ही क्या होती है दोस्तों? संपूर्ण क्रांति उत्पन्न होती है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। करो या मरो का नारा किसने दिया था? दोस्तों इसका आंसर तो आप सभी को पता ही होगा। करो या मरो का नारा आपको अभी बताया गया दोस्तों, महात्मा गांधी जी के द्वारा दिया गया था। 8 अगस्त 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया गया था दोस्तों। नेक्स्ट जी के जानते हैं दोस्तों। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। दोस्तों सुबह सुबह दिल्ली चलो सुनने में कितना अच्छा लगता है। सुबह सुबह दिल्ली चलो कानों में कितना ही अच्छा लगता है दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। ये आपके सामने एक प्यारा सा क्वेट्स है दोस्तों। ज़िंदगी में यदि आप कामयाब है तो सब माफ़ है, वरना सब आपके बाप है। दोस्तों यदि आप ज़िंदगी में सफलता प्राप्त कर लेते हैं तो आप पढ़े लिखे हैं, वरना आप ज़िंदगी में कुछ भी नहीं है, ये बस एक नकारे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, शुरू से एक बार और देखिएगा दोस्तों, आपको ये पूरा याद हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट नारे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट नारा है हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, भारतेंदु हरिश्चंद्र है दोस्तों। दोस्तों आपको याद रखने के लिए याद रखना है, भारत में ही हिंदी भाषा बोली जाती है, भारत में हिंदू लोग रहते हैं और भारत का दूसरा नाम क्या है दोस्तों? हिंदुस्तान है। नेक्स्ट नारे की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन के लिए ताबूत की कील साबित होगा, ये कथन किसने कहा था? दोस्तों ये सब आपको इसका पता ही होगा आंसर। ये सब दोस्तों आपको इसलिए बताया जा रहा है ताकि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम को बेहतर तरीके से क्रैक कर सके दोस्तों। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, लाला लाजपत राय ने। मेरे सिर पर लाठी का एक एक प्रहार अंग्रेजी शासन के लिए ताबूत की कील साबित होगा का ये कथन किसने कहा था? लाला लाजपत राय ने। नेक्स्ट नारा देखते हैं दोस्तों। क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से ही आती है का नारा किसने दिया था दोस्तों? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, भगत सिंह ने। क्रांति की तलवार में धार वैचारिक पत्थर पर रगड़ने से ही आती है का नारा भगत सिंह ने दिया था। दोस्तों यदि हम तलवार में जब धार लगाते हैं तो क्या होता है दोस्तों? लोग देखकर भाग जाते हैं कि ये मेरे ऊपर ही ना चला दे। आपको याद रख सकते हैं दोस्तों यदि आसानी तरीके से। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की, और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया का नारा किसने दिया था? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, अब्दुल कलाम आज़ाद ने। अब्दुल कलाम आज़ाद ने बोला था दोस्तों, मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की, और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया। दोस्तों आपको याद हो जाएगा दोस्तों, अब्दुल कलाम आज़ाद ने ये बोला था। दोस्तों
यदि आपने हमारे चैनल को लाइक अभी तक नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे लाइक करें तथा नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें दोस्तों। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं ज़बरदस्त ट्रिक के साथ। दोस्तों ये वीडियो आप 2 से 3 बार शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। ये हमेशा से आपको याद हो जाएंगे, हमेशा के लिए याद हो जाएंगे, किसी भी एग्ज़ाम में आपको तकलीफ़ नहीं होगी दोस्तों। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।